तो भाई लोग सभी लोग का स्वागत है आज के एक नई वीडियो के अंदर। मेरा नाम है जय और आप लोग देख रहे हो टोटम यूट्यूब चैनल। और आज हम लोग खेलने वाले हैं वापस से एक और बार सोलो वर्सेस स्क्वाड गेम। और सोलो वर्सेस स्क्वाड में क्या होता है वैसे तो आप लोग जानते ही होंगे, बट अगर नहीं जानते तो मैं बता दूं, मैं अकेला, सामने 4 बंदे। और ये हमारा हर बार की तरह ना जो सस्ता वाला इंट्रो है मैंने दे दिया। अभी मेन चीज़ हुआ है कि मैं काफ़ी समय के बाद सोलो वर्सेस स्क्वाड में वापसी किया हूँ। मतलब लाइक मैं लगभग 2 महीने से सोलो वर्सेस स्क्वाड नहीं खेल रहा था, और अभी लगातार मैं 2-3 दिन से सोलो वर्सेस स्क्वाड खेल रहा हूँ और एकदम ओपी वाला मज़ा आ रहा है। वैसे मेरे को यहाँ पे स्टार्टिंग में मिल चुका है वुडपेकर एंड साथ ही में ढेर सारे बंदे। ओके, अब उनको स्टार्टिंग में 1-2 किल निकाल लेने ताकि बाद में अपन लोग रिलैक्स होकर खेल सकते हैं। बंदे बहुत सारे आसपास उतरे और यहाँ पे आया। अरे बेटे रुक जा एक मिनट, तेरे को दिखाते हैं अपन लोग। ये गया पहला बंदा खत्म। यहाँ पे हमारा अकाउंट ओपन हो चुका है, ऑलमोस्ट है बंदा भरने वाला है। एक गोली अगर लग जाती ना तो ये भी गया हुआ था। मतलब यही मेरा स्ट्रेटेजी है कि स्टार्टिंग के अंदर किल निकालना है। ओके, एक मिल चुका है बेट। उस घर के अंदर है बंदे। अभी ना मेरे को संभल के खेलना होगा वरना कांड हो जाएगा ना। कदम कदम पे खतरा, वो वाला सीन है। आगे पैर रखे गए काम से। बहुत सोच समझ के खेलना होगा। वैसे में मेरे को मिला है ग्रेनेड, जो कि बहुत ही काम की चीज़ है। ग्रेनेड आप पूरे स्क्वाड को वाइप आउट कर सकते हो ग्रेनेड के साथ। बट उसके लिए ना बंदे भी साथ में होने चाहिए, नहीं भी लोग भी। तो देखते हैं क्या होता है यहाँ पे इस घर के अंदर बंदा। अरे बाप रे, देखा तुम लोगों ने, इधर से साउंड भी आ रहा है गन का। एक बार नेड करके मैं ट्राई करता हूँ, क्योंकि मेरे को पता है नेड लगेगा नहीं उसको। ये नेड में जस्ट उसको डराने के लिए कर रहा हूँ। सिर्फ मेरे को उसको डराना है कि मैं इधर आ चुका हूँ, बाकी कोई रीज़न नहीं है। ये देखो नीचे एक बंदा बैठा, एक मिनट रुको। ये लो, ये गया छोटू गन से ख़त्म। मतलब छोटू शॉट गन भी बहुत सही गन है। अगर आपके पास शॉर्ट रेंज के लिए कोई चीज़ नहीं है देन ये छोटू गन बहुत ही बेहतरीन काम करती है। यहाँ पे मैं शॉर्ट रेंज के लिए ले लिया हूँ M10, क्योंकि M10 40 शॉर्ट रेंज के अंदर काफ़ी सही काम करती है। अगर आपके पास कोई भी शॉर्ट रेंज की गन नहीं है तो M10 40 शॉर्ट गन जो है वो भी बढ़िया है, ये वाली शॉर्ट गन। और आई थिंक मेरे को लगता है मैंने ना पहली बार किसी गन का नाम परफेक्ट और गेम के गेम प्ले के अंदर बोला होगा। M10 40 पूरा नाम बोला है। यहाँ पे बंदा है, एक मिनट रुको, इधर से ही निकलेगा, ये निकलेगा। अरे बाप रे भाई, ये स्त्री है, कुछ भी कर सकती है, थोड़ा संभल के रहना होगा। ये लड़की किसी भी तरह में मार सकती है। किधर गई है? मैं बोला ना ये लड़की कुछ भी कर सकती है, गायब हो गई कहीं ना। अरे अरे नीचे, ये ले खत्म। चलो, तो यहाँ पे ना मैंने थोड़ी सी हल्की सी पीरोनेस दिखा के इस लड़की को, थोड़ा सा जो दिख रही थी ना, थोड़ी सी सीढ़ियों के साइड दिख रही थी, मैंने मार दिया इसको और किल कंफर्म कर लिया है। अभी के लिए 3 किल हो चुके हैं और अभी भी 26 बंदे अलाइव हैं। पर एक चीज़ का ना फायदा ये लोग उठाएंगे रिवाइवल पॉइंट का। गेम के अंदर ना जब से रिवाइवल पॉइंट है उसके बाद से सोलो वर्सेस स्क्वाड खेलने का मेरे को तो नाम का मन नहीं करता है। बिकॉज सीन ऐसा है ना कि आप किसी स्क्वाड को मार रहे हो, उसका एक बंदा जाके पूरी स्क्वाड को वापस से रिवाइव करके जिंदा कर रहा है। तो ये बहुत ही गंभीरता वाली बात है। बट कोई दिक्कत नहीं, सामने की साइड और भी बंदे, थोड़ा ध्यान से खेलेंगे तो इनको भी क्लियर कर दे। 1 मिनट को, इधर से जाना सही है। मैंने सामने से लड़की देख ली थी बट मैं मारता तो दिक्कत हो जाती। 1 मिनट को, यहाँ पे दिखी लड़की, 1 टेप मारना है को। ये लो खत्म। तो यहाँ पे पहली गोली हेड के ऊपर मार के लड़की को किया खत्म। मेरे हो चुके 4 किल। नीचे की साइड उस घर के अंदर से ना एक गोली चली। 1 मिनट, इसके बैग को लूटने दो। ईजी पीजी लूटेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। हड़बड़ी में कोई चीज़ करनी नहीं है वरना यहाँ पे ही अपना कांड हो जाएगा। अगर मैं थोड़ा सा भी उसको ना दिख रहा हूँ, ये वाले घर, नीचे वाले घर वाले बंदे को पता नहीं मैं दिख रहा हूँ कि नहीं दिख रहा हूँ, बट वो बंदा एक वहाँ पे है तो वो संभल के खेलना होगा। इस घर के अंदर भी एक बंदा है, मानो या ना मानो, इस घर के अंदर एक बंदा है, ऐसा मेरे को लगता भी है। 1 मिनट को नेट करने दो, क्योंकि ये लड़की इधर ही घूम रही थी तो कोई ना कोई तो इधर होना चाहिए। ये गया अपना एकदम परफेक्ट नेट, बट किल आएगा क्या? कोई फायदा नहीं, चलो छोड़ दो। तो भाई लोग एक और चीज़, अगर आप लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो मैं जस्ट याद करवा रहा हूँ, हो सके तो वीडियो को लाइक कर देना। वैसे कोई भी वीडियो के अंदर लाइक टारगेट नहीं है, बट देखते कितने लाइक होते इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो की स्क्रीन को छोटा करो और जाके लाइक मार दो यार। मतलब सीरियसली मैं बोल रहा हूँ, इस बार लाइक कर देना। आज जब यहाँ पे ना एक बंदे ने गोली चलाई थी तो यहाँ पे बंदा होना बनता है। अगर यहाँ पे बंदा नहीं है तो वो बंदा हमारे साथ स्कैम करके चला गया है। भाई तू किधर गया यार? अभी तो इधर ही तूने गोली चलाया था, अभी तू गायब हो गया भाई। इससे कैसे चलेगा? मतलब ऐसे अजीब बंदे भाई साहब, एक ही पल में हालात जज्बा सब बदल के निकल गया। देखो अब दिख ही नहीं। ओ भाई भाई भाई, रिवाइवल पॉइंट का कोई यूज़ कर रहा है। देखो व्हाइट लाइन दिख रही है, इसका मतलब ये कि कोई बंदा अपने टीममेट्स को वहाँ पे जीवित कर रहा है। 33 सेकंड या 35 सेकंड ऐसा कुछ है। अगर वहाँ पे खड़ा रहेगा तो अपने टीममेट्स को सभी को रिकवर कर लेगा, मतलब जिंदा कर लेगा। और दिक्कत हो जाएगी, एक बंदा इधर ही है बास्केटबॉल में, क्या बोलते हैं, बास्केट। हाँ, मिनट को 1 टेप मारूंगा इसको। ये लो नहीं लगा, अब कन्फर्म 1 टेप लगा। ये लो खत्म। तो यहाँ पे मैंने चलते फिरते बंदे को दे दिया 1 टेप। और इसका नाम बास्केटबॉल है ना, बास्केटबॉल क्लब ऐसा कुछ बोलते हैं। और वहाँ पे हमें बंदा मिला था। अब गलत सीन है कैसा, इसको ना पूरा, ओके चलो पूरा खत्म हो गया।
ये जो नीचे की साइड ना, यहाँ पे बंदों को इन लोगों ने रिवाइव कर दिया अपने टीममेट्स को, और 2 बंदे मेरे को दिख रहे हैं गोली चलाता है। अरे रे, चलो कोई ना, आ जाओ। 1 किल तो निकालना है, 2 है ना। 1 किल निकालेंगे तो वैसे ही इन लोगों का एटीट्यूड टूट जाएगा। ये आया बाहर, ये मारा मैंने, लगाया क्रोनो, कोई बात बनी नहीं। आगे की साइड आ जाओ। लड़की है भाई ये तो, ये मरेगी अभी। देखो ये गई, अरे रे रे रे, खत्म। चलो एक ग्लू वॉल यहाँ पे लगा देते ताकि पीछे से वो बंदा रश करके मारे ना। इसको पूरा खत्म नहीं करेंगे, थोड़ा वेट करेगी इसके टीममेट्स का ना। ये आएगा, इसका टीममेट्स आएगा। नेड मेरे पास है क्या? अगर नेड होता ना, मैं सच बता रहा हूँ, अब तक ये बंदे को मैं मार चुका होता, बट नेड है नहीं अपन के पास। ये वाले सस्ते नेड है, फ्लैश नेड या क्या बोलते हैं इसका, पता नहीं नाम। मैंने फेंके है बट कोई फायदा नहीं। अभी इसको पूरा खत्म कर देता हूँ लड़की को। और यहाँ पे मेरे को मिल चुका है 1 किल, मेरे हो चुके हैं 6 किल। अरे बाप रे, वुकुंग भाई साहब, ये तो वुकुंग का पीरो प्लेयर निकला। 1 मिनट को, आजा भाई आजा, तेरे को नहीं मारूंगा। आजा आजा आजा, नहीं मारूंगा, आजा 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 आजा। मैं चेंज कर रहा हूँ। ओके अभी मारूंगा, अभी मारूंगा, अभी मारूंगा। अगर अभी दिखा तो तेरे को मारूंगा। ओके आजा, अभी इधर से आ। ये ले, अरे बाप रे भाई, तुम देख रहे हो इसकी गोली कितनी मेरे को ओपी वाली लगी। अरे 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 अरे, नेड करता है चिमकांडी। ये 1 मिनट, इसने भी ग्रेनेड नहीं किया था, सस्ता नेड ही किया था। आ जाओ, इधर की साइड खड़े रहते हैं और इस बंदे को ना खत्म करेंगे। 1 मिनट को मेडिकेट मारने दो। कहाँ से आएगा? मेरे को लगता है इस साइड से बंदा। नहीं यार, ये बंदा आ ही नहीं रहा है। 1 मिनट को, इधर की साइड डाउन पड़ा हुआ है भाई। मतलब ये बंदा डाउन हुआ तो हुआ कैसे? चलो मैंने किल तो कंफर्म कर लिया, बट उस बंदे को मैंने लिटरली, वो अच्छा, हाँ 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 हाँ, उसने अपनी माइन लगाई थी और अपनी माइन के ऊपर जाके फुट गया। मतलब क्या बोले यार, अपना किया अपने पे ही भारी पड़ा। वो वाला सीन इसके साथ हो गया। इसने ना मेरे को फंसाने के लिए एक माइन लगाई थी। अगर तुम्हें याद नहीं तो मैं याद दिलाता हूँ। थोड़ा सा वीडियो पीछे करो, देखो जब मैं यहाँ से निकला ना, उस टाइम पे वो लड़के ने वहाँ पे माइन लगाई और उसके बाद आगे कूद के गया था। तो अपना दिमाग जो उसने लगाया, वो अपने दिमाग ने अपने ही वाट लगा दी, मतलब खुद को ही उसने चोट पहुँचा दी और वो बंदा खत्म। तो यहाँ पे मेरे हो चुके 7 किल। अभी भी मेरे अलावा ना 17 बंदे अलाइव है, 17 बंदे अलाइव है। देखते हैं क्या होता है क्या नहीं होता। बाय द वे, अगर आप लोग नए हो तो वीडियो को लाइक कर देना, जिस तरीके से मैं कर रहा हूँ। जैसे आप वीडियो को लाइक मारोगे, नीचे आपके लाल कलर के अंदर सब्सक्राइब बटन दिखेगा, उसे दबाना है। जैसे आप सब्सक्राइब वाले बटन को दबाओगे, पास में एक बेल वाला आइकन बन के आएगा, उस बेल वाले आइकन को दबा के आपको नोटिफिकेशन ऑन करना है और आप बन जाओगे हमारे फैमिली का हिस्सा, जो कि एक वाकई में दमदार बात है। तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब और बेल वाला आइकन दबा के नोटिफिकेशन। तुम लोग सोचोगे यार ये सब चीज़ें हमको पता है, तो तू हमें प्रैक्टिकली दिखा क्यों रहा है? देखो, दिखाने का एक ही रीज़न है। अभी कमेंट्री करने के लिए मेरे पास कुछ है नहीं। मैं कमेंट्री में बोलूँगा तो बोलूँगा क्या? तो मेरे पास बोलने के लिए कोई शब्द है नहीं। तो मैंने सोचा है ये घुसा देता हूँ। सब्सक्राइब वाला आप लोग कर दो, ये सामने बंदा आ जाओ। तो सब्सक्राइब मार देना, बेल वाला आइकन दबा। अरे रे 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 रे, बच गया चिमकांडी। 1 मिनट रुक, तेरे को दिखाता हूँ। अरे रे, मतलब एम जो मिस किया है ना भाई साहब। जहर, 1 मिनट गेम में फोकस करने दो, वरना ये बंदा मेरे को मार देगा। बाकी तुम लोग भूले बिना वो वाली चीज़ करके जाना, याद रखना, वरना फिर कांड हो जाएगा। तुम लोगों को मेरा वीडियो दिखेगा नहीं कभी। 1 मिनट, इसको मैं मार दूंगा। अरे भाई साहब, क्या ही हेड मारा है। इसके टीममेट्स ने मेरे ऊपर हमला किया ना, तो रुक जा चिमकांडी, तेरे को मैं दिखाता है। इधर से हमला करूँगा ना, तो इधर से मैं इसको इजीली मार पाऊंगा। ओके, इसको पूरा ख़त्म किया। इधर की साइड ये बंदा था, किधर गया है? आई थिंक दीवार के पीछे। हाँ बिल्कुल, ले लो भाई साहब। जब तक मैंने बोला ना दीवार के पीछे, तब तो वापस आ भी गया बाहर की। हाँ हाँ सर, मैं इधर ही हूँ। 1 मिनट रुक जा चिमकांडी, मेरे को ना पूरा घूमने दे। मैं सोच रहा हूँ ना, पूरा ना अपन लोग रोटेशन मार लेते, क्योंकि ये बंदा पूरा अपने ऊपर फोकस करेगा वहाँ पे। क्योंकि ये बंदा मेरे को लगता है गेम के अंदर इतना एक्टिव नहीं है, ऐसा मेरे को देख के लग रहा है, वरना ये अब तक रश कर चुका होता। बट अभी ना मैं पूरा रोटेशन मारूंगा। स्टील वो बंदा वहाँ पे होगा, या तो नीचे की साइड भागेगा। जो नीचे हवेली है ना, उस साइड पे भागेगा। अगर हवेली की साइड भागेगा, देन वो मरेगा, कन्फर्म है। तो देखना दिमाग मेरा क्या चल रहा है अभी। वैसे बंदा निकला, देखो हवेली की साइड भागा। मैंने बोला ना, ये बंदा ज़्यादा हिलेगा नहीं। इसको मारा मैंने 78। मैंने एक गलती कर दी, मेरे को अभी नहीं मारना चाहिए था। 1 मिनट को, 1 मिनट को, अभी जाने दो मेरे को। आगे की साइड है, घर के अंदर छिपा हुआ है ना, मैं सीधा भाग के उसके साइड जाऊँगा। हेडशॉट मार सकता है, अगर मार दिया दिन ठीक है, नहीं मार पाया कोई ना, अभी अपनी बारी। नहीं पीछे निकल लेता हूँ बंदा। अरे वाह, अब ये मरेगा। ये भाई हमको पता होता है तुम्हारे ना एकदम कदम सरजी जो है ना, जो जहाँ पे पढ़ते हैं, हमको पहले से ऐसा समझो कि थोड़ा बहुत हल्का फुल्का सा पता लग जाता है। तो यहाँ पे मेरे हो चुके हैं 9 किल। अभी भी बचे हुए 15 बंदे। तो देखते हैं अभी क्या होता है, क्योंकि 15 बंदे कम नहीं होते, बहुत ही ज़्यादा बंदे बाकी है। और किल अपन लोग निकल, देखो 16 वर्सेस स्क्वाड है, बंदे जिंदा हो गए। 15 में से कब 25 हो जाएगा पता भी नहीं लगेगा। बहुत गंदा सीन होगा। यहाँ पे हल्की सी गोली चलने की नहीं, गाड़ी चलने की साउंड आ रही है। देखो मेरे को आ रही है आपको? ये रहा, देखो गाड़ी वाला एक। अरे भाई साहब, चलती गाड़ी में हेड मारा है मैंने। ये ना इसको हेड मारूंगा, इसको ना हेड से डाउन कर। अरे लगा क्यों नहीं हेडशॉट? आजा बाहर, आजा बाहर, आजा बाहर, आजा। ये आया, अरे लग गया भाई। मतलब ये वाला हेडशॉट बिल्कुल मेरा इंटेंशन नहीं था कि इस तरीके से हेड लगेगा,
बट इसको जो तुक्का बोलते हैं ना, वो तुक्का टाइप लग गया। जैसे गाड़ी के नीचे उतरा, अपना गोली गया हेड के ऊपर, बंदा डाउन। वो अभी उसको डाउन ही पड़े रहने दो। अगर उसका टीममेट उसको रिवाइव करता है देन ठीक है, वरना कोई फायदा नहीं, मतलब वो तो मरेगा ही मरेगा। बाकी देखते हैं और भी बंदे इधर कहीं ना कहीं पे हो गए। पानी के अंदर कोई है, मेरे को लग रहा है। ये रहा, देखो मारता हो क्या वो तो। अरे रे, चलो कोई ना, उसने ड्रॉप का कवर लिया। बट अपन लोग ये जगह को छोड़ने वाले हैं नहीं, बिकॉज उस बंदे को अपन को मार के ही जाना है। लड़का है या लड़की मुझे नहीं पता पानी के अंदर कौन है, बट टाइम लेके जितना भी वो टाइम लेना चाहता है भाई, तू टाइम ले ले। जैसे ही तू बाहर निकलेगा, तेरे को तेरा भाई वादा करता है तेरे को मार के इधर से निकलेगा। ओके, तो आजा बाहर देख लेते हैं। और अगर वो लड़की रहती है ना तो तुम लोग लाइक कर देना। ओके, देखते हैं लड़की होती है या लड़का होता है। मैं हर बार पे लाइक घुसेट देता हूँ ना। रुको, लाइक वाली बातों को अपन लोग साइड करते हैं। 1 मिनट, इधर कहीं पे बंदे तो नहीं है ना? सामने टावर पे हो सकते, उस घर पे भी हो सकते, इधर भी हो सकते, बट कोई भी बंदा नहीं है। रास्ता अपने लिए एकदम क्लियर है। 1 मिनट, अभी ना इस साइड से बंदा आना। ओके, निकली बंदी है। मेरे को ना बहुत ज़्यादा चांसेस बंदी का लग रहा है, सच बताऊँ तो। हाँ, लड़की ही है। ओके, कंफर्म हो गया। आई थिंक मेरी नज़र जो है ना इतनी भी कमजोर नहीं है। आई थिंक वो लड़की है, जहाँ तक मेरे को लग रहा है। और मैंने सोच भी लिया है वो लड़की ही होगी। रियलिटी में बताऊँ तो मेरे को ऐसा लगता है। ओके, देखो आई बाहर आई। मतलब रियल में लड़की नहीं होगी, रियल में कोई लड़का खेला होगा, बट कैरेक्टर लड़की का है। जैसा मैं प्ले करता हूँ ना कभी कभी, लड़की का कैरेक्टर लेके प्ले करता हूँ, वैसे कोई प्ले कर रहा है इसको। 1 मिनट को आ जाओ। एक आई खत्म। चलो, तो यहाँ पे मैंने इसको मार दिया है। और अभी के लिए हो चुके हैं मेरे 10 किल, मतलब 11 किल उसको जैसे मैं ख़त्म करूँगा। मेरे को ना अभी ना लड़कियों के ऊपर भरोसा ही, लड़की नहीं लड़कों के ऊपर भरोसा नहीं रहा, जो लड़की बन के गेम के अंदर खेलते हैं ना। हालांकि मैंने भी 1-2 बार खेला हुआ है लड़की का ड्रेस लेके। तो अगर ऐसे रोटेशन मार रही है तो वो सच में लड़की नहीं है फिर। लड़कियों का ना घंघोर रस गेम प्ले होता है। अगर निकाले तो 4 किल साथ में निकाले, वरना खत्म। ऐसा सीन है, मैंने देखा हुआ है। ज़्यादातर लड़कियाँ ऐसे खेलती है। सभी में नहीं बोल रहा, वरना तुम लोग बुरा मान जाओगे, बट ज़्यादातर लड़की ऐसा प्ले करती है। अगर निकले तो 4 किल निकले, अगर नहीं निकले तो मर जाएगी। तो इतना दमदार तरीके से प्ले करती है ना भाई, मतलब नीडर होके ऐसा प्ले करती है कि कई बार मर भी जाती है। मतलब 50-50 रहता होगा यार, क्या बोलूँ, वरना तुम लोग भड़क जाओगे वैसे भी। आ जाओ, अभी देखो 11 किल निकले, 10 बंदे अलाइव है। मैं वीडियो को कट करूँगा, जब तक बंदे नहीं मिलेंगे तब तक हम लोग वीडियो को कट करके रखेंगे। जैसे ही बंदे मिलेंगे तब मिलेंगे, बट तब तक के लिए वीडियो को करते हैं कट, ताकि मज़ा आए। थोड़े समय के बाद, काफ़ी समय के बाद, थोड़े नहीं काफ़ी समय के बाद मैं गाड़ी लेके इधर उधर घुमा, बट मेरे को अब तक कोई बंदा दिखा नहीं है। और होपफुली मेरे को अब कोई बंदा दिखेगा, और बंदा दिखना आए। देखो सामने की साइड है, मैं वीडियो कट किया, मतलब बंदे मेरे को मिलेगी। 1 मिनट चिमकांडी, ये ले, पूरा खत्म करूँगा। ये ले जा चिमकांडी, गाड़ी से उड़ा दिया इसको ना। 1-2 बंदे इधर से पीट रहे थे। 1 मिनट को इधर गाड़ी पार्क करते। ये रहा पहला बंदा जो इसको पीट रहा था। अरे रिवाइव कर रहा है चिमकांडी। 1 मिनट डाउन। चलो, रिवाइव करने का कोई फायदा नहीं। ये लो, अभी इसको नीचे से मार दूंगा। ये ले खत्म। तो यहाँ पे गाइज हमने निकाले हैं 14 किल। और इस सोलो वर्सेस स्क्वाड का वाकई में काफ़ी सही वाला गेम प्ले था। तो इसी बात पे जिसने भी सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना, सब चीज़ें फ्री। एंड उसके अलावा अगर आप लोग, आप में से जितने भी लोग गुजराती हो ना, सभी लोग अगर गुजराती में मेरी लाइव स्ट्रीमिंग देखना चाहते हो तो गुजराती चैनल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया हुआ है, जाके एक बार उसे भी सब्सक्राइब कर लेना। मैंने जस्ट याद करवाया, गुजराती लोग ही सब्सक्राइब करना, वरना आपको गुजराती समझ में नहीं आएगी वो, और आप दिक्कत में आएगी। तो कोई ना, पिछले कल तब तक के लिए सबको बाय बाय। चलो।